दोस्तों ये है इग्वाना जो आजकल बहुत ही वायरल है। लोग इसके साथ फ़ोटो खिंचाना, वीडियो बनाना बहुत ही पसंद करते हैं। तो इग्वाना ब्राज़ील मेक्सिको के साइड से बिलोंग करता है। ये वेजिटेरियन होता है, ये सिर्फ पत्ते और फल खाते हैं और केला इसका फेवरेट है। ये 5 फीट से भी अधिक लंबे होते हैं। इनकी बहुत सारी कलर होती हैं जैसे ऑरेंज, ग्रीन, रेड, ब्लू। दोस्तों इसी तरह की जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और अगर आप इग्वाना पालना चाहते हो तो 4,500 से इसका प्राइस स्टार्ट होता है और इसका उम्र होता है 45 वर्ष। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो पर। बाय बाय।